ये रहे हमारे आसिफ भाई। आउटडोर का कंडेंसर बहुत ज़्यादा ही चौक था, तो उन्होंने ये बदला कैपेसिटर। कैपेसिटर बदलने के बाद कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हुआ, तो उसमें गंदा था आउटडोर। ये रहे हमारे आसिफ भाई, देख सकते हैं बगैर सेफ्टी के कहाँ खड़े हैं। ये देख सकते हैं बगैर सेफ्टी के। देख रहे हो पानी, देखिए कितना काला काला गिर रहा है। अरे आसिफ भाई जरा शक्ल दिखा दे अपनी बगैर सेफ्टी वाली। शक्ल ना दिखा दें, इसी को लगाई तो बहुत गलत हो गई। ये देख सकते हैं कहाँ पे एसी लगे हुए हैं बगैर सेफ्टी के। देख सकते हैं आप लोग।